हेलो दोस्तों, मैं निर्मल बाइक रिपेयर। तो दोस्तों मेरे पास आई है टीवीएस की महिंद्रा स्टूडियो। तो दोस्तों इसमें जैसे हम गाड़ी चलाते हैं मैं आपको साउंड दिखाता हूँ। तो इसके पिछले पहिए में से एक आवाज़ आ रही है कट कट की। तो दोस्तों चेक करते हैं, पूरी दिखाता हूँ मैं। तो भाई इसका चेन करो, खोल देते हैं। ये खोल दिया, इसको निकाल लिया बाहर। तो भाई इसमें फाल्ट ढूंढते क्या कट कट की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ये देखो ये चेन करो मुड़ा हुआ है, ठीक है ना, ये मुड़ गया। जब भी दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम आती है ना, तो जहाँ चैन इसकी प्रॉपर टाइट करवाएं, जिससे ये इसमें टच ना करें, और इस जहाँ जो सही तरीके से फिट करवाएं। इसको इस तरीके से हमने सीधा करना होगा। ये हो गया, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको लगा के एक बार फिर चेक करते हैं। इसके इस तरीके से दोस्तों बड़ी काम की वीडियो होती है मेरी। लाइक सब्सक्राइब करते रहना, और भी वीडियो आती रहे करेंगे ऐसे ही। ये छोटी छोटी ट्रिकेज होती है ना, इसी को नोटिस करना चीज़ के लिए। फिट करने से ना इस चीज़ को ध्यान रख लें, अच्छी तरीके से गैप में बैठ जाए। ये हाथ है ना, ये वाला, इसको पीछे तरीके से चेक करना होता है। हाँ ये बैठा कि नहीं बैठा, इस तरीके से, इस तरीके से ये नट आमने सामने दिखने चाहिए। अब इसके लगा देते हैं बोल्ट। फटाफट से इसको स्टार्ट करके एक बार चेक करते हैं कि आवाज़ नहीं आ रही इसके अंदर। ये करी चाबी ऑन, गाड़ी गियर में है। तो भाई कोई आवाज़ नहीं है कटपट की है, बिल्कुल ओके रिपोर्ट है यहाँ से। कभी भी दोस्तों ऐसी आवाज़ आती है तो इन चीज़ों को चेक कर लेना। मेरी वीडियो यहाँ तक थी। जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक सब्सक्राइब करते रहना।